हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए एक ऐसी वीडियो लाया हूँ। इस वीडियो को देख के आप अपने नाम के रिंगटोन बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जानने के लिए वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, ये लाल वाला बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लो और ये बेल आइकन को प्रेस कर दो, क्योंकि मैं रोज़ आपके लिए ऐसी ट्रिक्स वाली वीडियो देखते आता रहता हूँ। चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको अपना कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। जैसे मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन कर रहा हूँ और आपको यहाँ पे टाइप कर देना है F तो ये FDMR आपने टाइप करके आगे नाम लिख लेना है। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ संदीप। तो आपको सर्च कर देना है फ्रेंड्स। देखिए, मैंने FDMR संदीप लिख के टाइप किया था। अब आप यहाँ से किसी एक पर क्लिक कर दो। जैसे मैं सेकंड नंबर पे क्लिक करता हूँ, तो आपको ऐसे नीचे आना है। ये देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखा है क्लिक हर फॉर नाम विथ न्यू सॉन्ग। आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये आ गया डाउनलोड। आपको इस पर क्लिक कर देना है डाउनलोड पे। जैसे फ्रेंड आप देख रहे हैं डाउनलोड का ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो अभी देखते हैं हमारी रिंगटोन तैयार हो चुकी है या नहीं। ये देख सकते हैं आप। संदीप जी, pick up your phone. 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 तो अब आपको इसे डाउनलोड कैसे करेंगे, साइड में जो आइकन है आपको इस पर क्लिक कर देना है फ्रेंड्स। ये देखिए डाउनलोड हो चुका है, डाउनलोड हो रहा है। तो इसे डाउनलोड होने देते हैं। अब हम चलते हैं डाउनलोड में। जैसे आप देख सकते हैं ये डाउनलोड हो चुकी है। संदीप जी, pick up your phone. संदीप जी, pick up your phone. ऐसे फ्रेंड्स आप किसी की भी रिंगटोन बना सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में।